उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ सरकार ने पेपर लीक मामले को लेकर एक बड़ा फैसला किया है। एक नया कानून लाया जा रहा है जिसमें पेपर लीक करने वालों के खिलाफ सख्त सजा का प्रावधान होगा। मीडिया रिपोर्ट्स की अगर माने तो दोषियों के लिए भारी जुर्माना और साथ ही बुलडोजर की कार्रवाई भी होगी। जिस तरह से पेपर लीक के मामले सामने आए हैं उससे हुकूमत को एक नए कानून को लाने की जरूरत है। उस नए कानून के साथ साथ सख्त सजा का प्रावधान होना भी जरूरी है। इसीलिए योगी हुकूमत ने ये बड़ा फैसला किया है। आपकी क्या राय है? आप क्या सोचते हैं पेपर लीक के बारे में? किस तरीके का कानून होना चाहिए? किस तरीके की सजा होनी चाहिए? आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।